नमस्कार दोस्तों, स्वाति कुकरी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं ड्राई जिंजर रेसिपी, पंजाबी में सुंठ दी पंजीरी। आप मेरे वीडियो को ध्यान से शुरू से अंत तक देखें। इस पंजीरी से हमें सिर दर्द, कमर दर्द, खून की कमी और शारीरिक कमजोरी से राहत मिलती है। यह बहुत ही पौष्टिक है। आप चलो दोस्तों, अब हम बनाने चलते हैं अपनी पंजीरी। चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपनी रेसिपी बनाने चलते हैं। हमें रेसिपी बनाने के लिए जो सामग्री चाहिए, उसमें हमें आटा, जो मैंने मीडियम साइज बाउल लिया है, सेम क्वांटिटी मैंने गुड़ की ली है। ये मेरा बेसन है, जिसे मैंने 4 चम्मच लिया है। 3 चम्मच मैं सुंठ यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर लूंगी, जो कि मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है। 2 टेबलस्पून मैं इसमें सौंफ लूंगी, 2 टेबलस्पून अजवाइन, 15 से 20 काजू और 15 से 20 बादाम। ड्राई फ्रूट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, कम भी कर सकते हैं और ज्यादा भी कर सकते हैं। चलो दोस्तों, अब हम बनाने चलते हैं अपनी ड्राई जिंजर की रेसिपी। दोस्तों, अब मैंने एक कढ़ाई को गैस पे रख दिया है और मैंने इसमें 5 चम्मच लगभग देसी घी डाला है। अब हम इसे मेल्ट होने देते हैं। जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो हम गैस को मीडियम करके इसमें अपना आटा डालेंगे। दोस्तों, अब मेरा घी जो था वो गर्म हो चुका है और मैंने इसमें ये आटा डाल दिया है। अब हम इसे थोड़ा सा मिक्स करेंगे। अब मैं इसमें ये बेसन भी ऐड करने वाली हूं और इसको भी हम मध्यम आंच पर अच्छे से कुक करेंगे, जब तक ये अपना कलर चेंज ना हो जाए, तब तक हम इसे अच्छे से भूनेंगे। फ्रेंड्स, अब हमने इसमें बेसन भी डाल दिया है। हमें आटा और जो बेसन है वो बस आटे को 1 मिनट भूनना है और साथ साथ ही बेसन डाल देना है। अदरवाइज क्या होगा कि आटा हमारा ज्यादा भुना जाएगा और बेसन जो होगा हमारा कच्चा रह जाएगा। हमें ऐसे नहीं करना है। और अगर चाहें तो हम पहले भी इकट्ठा भी डाल सकते हैं दोनों को। और अदरवाइज आप ऐसा करिए, पहले 1 मिनट आटे को भून लीजिए और उसके बाद बेसन को ऐड कर दीजिए। ये वैसे भी पंजीरी बहुत अच्छी होती है, खासकर जब हमारे डेट के डेज होते हैं, उसमें हमें लोअर एब्डोमेन पेन होता है, नी में पेन होता है और कई तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं, और उसके लिए ये बहुत अच्छी है। उसमें हमें बहुत ज्यादा वीकनेस फील होती है, खून की कमी हो जाती है, जिसको ये सब तरह से पूरा करती है और ये बहुत अच्छी और टेस्टी बनती है। देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसे हल्का हल्का भून रहे हैं। जैसे इसका कलर चेंज होगा उसमें हम बाकी की चीजें भी ऐड करेंगे। ये पंजीरी हमारी डिलीवरी के बाद भी काफी ज्यादा हेल्दी रहती है, क्योंकि इसमें हम गुड़ डालते हैं। गुड़ से जो हमारी खून की कमी होती है जितनी भी, वो पूरी होती है। और वैसे भी ये जो पंजीरी है, इसमें हम अजवाइन डालेंगे, सौंफ डालेंगे, ये काफी ज्यादा हेल्दी हो जाएगी। अब हम इसे मध्यम आंच पर भूनते रहेंगे जब तक इसमें घी जो है पूरी तरह सेपरेट ना हो जाए। ये पंजीरी बहुत ही हेल्दी बनने वाली है। इससे हमारी कई तरह की प्रॉब्लम्स जो होती हैं वो दूर होती हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसे मध्यम आंच पर भून रहे हैं। ये पंजीरी हमारे लिए काफी ज्यादा अच्छी रहती है। डेट के डेज में हमें कई तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं, उसके लिए बहुत ज्यादा हेल्दी रहती है। इसको आप दूध के साथ लीजिए, बहुत ही ज्यादा आपको जो कमजोरी होती है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। गरम दूध पीजिए इसके साथ। अब
हम इसको भूनते रहेंगे। उसके बाद हम बाकी की जितनी भी सामग्री है इसमें ऐड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब इसमें ये आटा और बेसन ने जो अपना घी है वो छोड़ना शुरू कर दिया है। अब इसमें बहुत अच्छी हमें खुशबू भी आने लग गई है। ये देखिए, आप अगर देखेंगे तो आप देखेंगे कि इसने घी छोड़ दिया है। अब हम क्या करते हैं, अब हम इसमें अपनी बाकी की सामग्री को ऐड करते हैं। अब हम इसे बाकी की सामग्री को ऐड करेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे सबसे पहले अजवाइन को, जो मैंने 2 स्पून ली है। अपनी गैस को मैंने बंद कर दिया है ताकि जो मेरा बेसन है और आटा है वो भुना हुआ नीचे से जले ना। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे सौंफ, जो मैंने 2 स्पून ली है। उसको भी मैं मिक्स कर दूंगी अच्छे से। उसके बाद मैं ऐड करूंगी जो मैंने 3 स्पून इसमें सुंड यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर लिया है। इसे भी हम मिक्स कर देंगे अच्छे से बिल्कुल। और पूरा हम मिक्स कर देंगे मिक्सचर को प्रॉपर्ली। अब हम इसमें ऐड करेंगे अपने आलमंड्स, देन कैश्यूज, और लास्ट में हम ऐड करेंगे गुड़। जो गुड़ है उस पे हमें गैस पे पकाने की जरूरत नहीं है। हमारी जो पंजीरी है वो ऑलरेडी गर्म है। ये जो गुड़ है ये इसी में ही मेल्ट हो जाएगा अच्छे से। और अब हमें इसे पूरी तरह मिक्स करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसे पूरी तरह मिक्स कर रहे हैं। गैस हमारी बिल्कुल बंद है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी पंजीरी बिल्कुल रेडी हो रही है। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी ड्राई जिंजर की रेसिपी, पंजाबी में सुंड वाली पंजीरी, बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे सर्विंग बोल में शिफ्ट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये ड्राई जिंजर की पंजीरी, पंजाबी में सुंड दी पंजीरी, बिल्कुल रेडी है। आप इसे बनाएं, आप इसे प्रिजर्व करके भी रख सकते हैं। मेरा नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए मेरे इस वीडियो को शेयर करें, मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।